રાજકોટમાં ન્યૂઝ 18 અહેવાલની અસર પીસીબીની એક ભૂલ શિક્ષણ જગત થયું બદનામ ન્યૂઝ 18 સૌ પ્રથમ કર્યો પ્રસારિત કર્યો હતો અહેવાલ પોલીસની ભૂલ હોવાનો ન્યૂઝ 18 નો હતો અહેવાલ ન્યૂઝ 18 અહેવાલ બાદ પોલીસે પણ કર્યો સ્વીકાર રાજકોટમાં જે સ્થળે દેશી દારૂની ભઠ્ઠી પકડાઈ હતી તે સાચી જગ્યા પર પહોંચી ન્યૂઝ 18 ની ટીમ રૈયા રોડ વિસ્તારમાં દેશી દારૂની ભઠ્ઠી પકડાઈ હતી જ્યારે એફઆઈઆરમાં યુનિવર્સિટી કેમ્પસમાં દારૂની ભઠ્ઠી પકડાઈ હોવાનો ઉલ્લેખ હતો રાજકોટમાં દેશી દારૂની ભઠ્ઠીની ફરિયાદને લઈ હોબાળો એફઆઈઆરમાં દારૂની ભઠ્ઠી સૌરાષ્ટ્ર યુનિવર્સિટી કેમ્પસમાંથી મળી આવી હોવાનો ઉલ્લેખ પરંતુ એફઆઈઆરની કોલમ નંબર 12માં રૈયાધાર વિસ્તારમાં મળી આવ્યું હોવાનું જણાવ્યું સૌરાષ્ટ્ર યુનિવર્સિટીના મુખ્ય ગેટથી 100 મીટરના અંતરે દેશી દારૂ પીવાતો હોવાનું સામે આવ્યું 20થી વધુ દેશી દારૂની ખાલી કોથળી મળી આવી સ્થાનિક દુકાનદારે પણ ખુલ્લેઆમ દારૂના વેચાણનો કર્યો આક્ષેપ રાજ્યમાં 6 દિવસ હળવાથી મધ્યમ વરસાદની આગાહી દક્ષિણ ગુજરાત સૌરાષ્ટ્ર કચ્છમાં થઈ શકે છે વરસાદ સરદાર સરોવર ડેમની સપાટીમાં વધારો થયો 24 કલાકમાં 25 સેમીનો થયો વધારો ડેમની સપાટી 137.25 મીટરે પહોંચી નર્મદા ડેમની મહત્તમ સપાટી 137.68 મીટર છે ડેમના 5 દરવાજા 1.65 મીટર સુધી ખોલાયા હિમાચલ પ્રદેશમાં આહલાદક વાતાવરણ વચ્ચે પ્રવાસીઓનો ધસારો 2 મહિનાના વિરામ બાદ ફરી શરૂ કરાઈ રિવર રાફ્ટિંગ જીપલાઇન પેરાગ્લાઇડિંગ સહિતની એક્ટિવિટીઓ વાતાવરણ ખુલ્લું થતાં કુલ્લુમાં પ્રવાસીઓનો મજા માણતા દેખાયા ભારે વરસાદથી ઉત્તરપ્રદેશના મોરાદાબાદમાં જળબંબાકાર રામગંગા નદીની જળસપાટીમાં થયો વધારો નદી કિનારાના અનેક ગામોમાં પાણી ફરી વળતા જનજીવન પ્રભાવિત ગુજરાતના દરિયાકાંઠે ફરી ચરસનો જથ્થો ઝડપાયો એસઓજીની ટીમને પેટ્રોલિંગ દરમિયાન બેટ દ્વારકાના દરિયાકિનારે બિનવારસી ચરસના 2 પેકેટ મળ્યા 3,30,000 રૂપિયાનું 1 કિલો 866 ગ્રામના ચરસના 2 પેકેટ મળી આવ્યા છોટાઉદેપુરમાં નસવાડીના નિશાના ગામમાં ગ્રામજનો જાતે રસ્તો બનાવવા મજબૂર સિંગલ બાગ ફળિયાના ગ્રામજનોએ ત્રિકમ પાવડાને તગારા લઈને શ્રમદાન કર્યું ગામમાં લોકોએ પાણી રસ્તા સહિતની પ્રાથમિક સુવિધાની કરી માંગ સાબર ડેરીના સત્તાધીશોએ કરોડોનો ભ્રષ્ટાચાર કર્યાનો આક્ષેપ સાબર ડેરીના ડિરેક્ટર અને બાયડના પૂર્વ એમએલએ જશુ પટેલે કર્યા આક્ષેપ પ્રોજેક્ટના નામે લૂંટ અને બજાર કરતા 100 ગણા ભાવ ચૂકવાતા હોવાનો કર્યો દાવો સાબર ડેરીના ગેટ પર ધરણા પર બેસીને નોંધાવ્યો વિરોધ અમદાવાદના વાયએમસીએ ક્લબમાં નકલી સીબીઆઈ અધિકારીનો ઘૂસવાનો મામલો મુખ્ય આરોપી કપિલ ત્રિવેદી પોલીસ સમક્ષ હાજર થયો અગાઉ 3 આરોપીઓની કરાઈ હતી ધરપકડ અરવલ્લીમાં મોડાસામાં બાળકી સાથે દુષ્કર્મનો પ્રયાસ પરપ્રાંતીય શ્રમિક પરિવારની બાળકી પાન મસાલાની કેબિનમાં અજાણ્યા નરાધામે કર્યો દુષ્કર્મનો પ્રયાસ બાળકીને સારવાર અર્થે ખસેડી આરોપીને ઝડપી પાડવા પોલીસે ચક્રો ગતિમાન કર્યા અરવલ્લીના મેઘરજમાં ફાઇનાન્સ ઓફિસમાં થયેલી ચોરીનો ભેદ ઉકેલાયો 9,65,000 રોકડ ભરેલી તિજોરીની કરાઈ હતી તસ્કરી ઓફિસમાં કામ કરનાર કર્મચારીએ જ આપ્યો હતો ચોરીને અંજામ જાલોદ પોલીસની કામગીરીને રાજ્યના ગૃહમંત્રી હર્ષ સંઘવી ટ્વીટ કરી બિરદાવી દાહોદ પોલીસે આધુનિક ડ્રોન સર્વેલન્સથી 2 આરોપી ઝડપ્યા જાલોદમાં મંદિરમાં ગત 14 સપ્ટેમ્બરે ચોરી થઈ હતી પોલીસે ડ્રોન સર્વેલન્સથી ચોરીના 2 આરોપીને ઝડપીને અન્ય આરોપીઓની શોધખોળ હાથ ધરી ગીર સોમનાથના ઉના ભાવનગર હાઈવે પર અકસ્માત બોલેરો પિકઅપ અને કાર વચ્ચે અકસ્માત સર્જાતા 3 લોકો ગંભીર રીતે ઇજાગ્રસ્ત થયા ઇજાગ્રસ્તોને સારવાર અર્થે ઉના ખસેડાયા વાપીમાં રેલવે ગરનાળાની બાજુમાં ખોદેલા ખાડામાં વાહન ચાલક પટકાયો રાત્રિ દરમિયાન પૂરતી લાઇટ ન હોવાથી સર્જાયો અકસ્માત રસ્તા પર ખાડારાજ વચ્ચે રોડ લાઇટ પણ બંધ હોવાથી લોકોમાં રોષ અમદાવાદના બોપલમાં સર્જાયેલા હિટ એન્ડ રનનો મામલો બિલ્ડરના સગીર પુત્રએ સર્જ્યો હતો અકસ્માત કારની અડફેટે આવતા થયું હતું સિક્યુરિટી ગાર્ડનું મોત સીસીટીવીના આધારે આરોપીની ઓળખ કરાઈ બોપલ પોલીસે ગુનો નોંધી કાર્યવાહી હાથ ધરી વલસાડના આબરામા વિસ્તારમાં બેફામ દોડતી કારે ચાલકે વીજ થાંભલા તોડ્યા કાર ચાલક નશામાં હોવાનો લોકોનો આક્ષેપ અકસ્માતને કારણે બાજુના મંદિરમાં ચાલતા ભંડારામાં દોડધામ સદનસીબે અકસ્માતમાં ઇજા કે જાનહાની નહીં વડોદરાના ફતેગંજ સેફ્રોન ટાવરની સામે એક સાથે 26 બાઇક આગમાં ભળતું થઈ
पिज्जा रेस्टोरेंट पार्किंग में लगे आग में पिज्जा डिलीवरी माटेना तमाम ई बाइक बढ़ीने खाक थया। शॉर्ट सर्किट ने कारण वाहनों में आग लगी होवानु अनुमान। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी 74मो जन्मदिवस, देशभर में विविध स्थले विविध सेवा कार्यनुं आयोजन। 3 वक्त पीएम बनना नरेन्द्र मोदी एकमात्र बिन कांग्रेसी नेता। वैश्विक फलक पर पीएम मोदी सौथी लोकप्रिय नेता। पीएम मोदी जन्मदिवस निमित्ते गुजरात भाजप सेवा पखवाड़िया तरीके उजवणी करशे। 17 सप्टेम्बर थी 2 ऑक्टोबर सुधी सेवाकीय कार्यक्रमनुं आयोजन। मनपा में रक्तदान शिबिर, शाला होस्पिटल में स्वच्छता अभियान हाथ धराशे। 60 वर्ष की वधु उमर की महिलाओं माटे निःशुल्क हेल्थ स्क्रीनिंग कार्यक्रम योजाशे। राज्यपाल आचार्य देवव्रते पीएम मोदी ने जन्मदिवस की शुभकामना पाठवी। राज्यपाले पीएम स्वस्थ चिरायुष्य मंगल कामना करी, साथ ज तेमणे प्राकृतिक कृषि उत्पादनों भेट में आप्या हता। मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेले प्रधानमंत्री मोदी ने आपी जन्मदिवस की शुभेच्छा। प्लेटफॉर्म एक्सपर्ट टांक्यू, विकसित भारत स्वप्नद्रष्टा भारत यशस्वी वडाप्रधान ने जन्मदिवस की शुभकामना। परिशुद्ध जन जाहिर जीवन, देश हित ने सौथी ऊपर मुकवानी आपनी प्रतिबद्धता, आपत्ति ने अवसर बनावानो अभिगम अमारा सौ माटे प्रेरणास्रोत। मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेले वहेली सवारे प्रधानमंत्री मोदी साथे करी मुलाकात। सीएम भूपेन्द्र पटेले पीएम ने पाठवी जन्मदिवस की शुभकामना। पूज्य दादा भगवान नो ज्ञानी पुरुष पुस्तक भेट में आप्यू। पीएम मोदी जन्मदिवस निमित्ते गृह राज्यमंत्री हर्ष संघवीए पाठवी शुभकामना। प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट करी टांक्यू, पीएम मोदी जन्मदिवस से सेवा प्रसंग। पीएम मोदी न्याय प्रतिना समर्पण उदाहरण। पीएम आवास योजना सर्वसमावेशक विकास और सामाजिक न्याय प्रतिना तेमना समर्पण जलहत उदाहरण। गांधीनगर राजभवन में पीएम मोदी की अध्यक्षता में सोमनाथ ट्रस्ट की बैठक योजाई। नवा ट्रस्ट की निमणूक, वार्षिक हिस्साबों, यात्री सुविधा मुद्दे निर्णय लेवाया। संस्कृत पाठशाला डैशबोर्ड सहित मास्टर प्लान मुद्दे चर्चाओं कराई। बैठक में ट्रस्ट सचिव ट्रस्टीओ रहा हाजर। अमदावाद जगन्नाथ मंदिर में कराई पीएम मोदी जन्मदिवस की उजवणी। पीएम 74मा जन्मदिवस निमित्ते जगन्नाथ मंदिर में विशेष आरती आयोजन करायु, जेमां शहर भाजपा पदाधिकारी, धारासभ्य कार्यकरो आरती में उपस्थित रहा। प्रधानमंत्री स्वस्थ दीर्घायु करी प्रार्थना। पीएम मोदी जन्मदिवस ने लई सूरतना वेपारीए राखी डिस्काउंट ऑफर। पार्ले पॉइंट खाते अनिल वड़ापाव संचालके राखी 50% डिस्काउंट की ऑफर। आज 45,000 थी वधु वड़ापाव वेचवानो विक्रेतानो संकल्प। प्रधानमंत्री मोदी जन्मदिवस निमित्ते एक कलाकारे बनावी अनोखी कलाकृति। युवके चौक वड़े बनावी प्रधानमंत्री मोदी ने माता हीराबानी मूर्ति। पोताना हुनर वड़े विजय कुमार रेड्डीए प्रधानमंत्री मोदी ने पाठवी जन्मदिवस की अनोखी शुभकामना। वडनगर में प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी जन्मदिवस की उजवणी। वडनगर हाटकेश्वर महादेव मंदिर में विशेष पूजा कराई। पीएम मोदी की दीर्घायु माटे विशेष पूजा आयोजन। वडनगर पीएम नरेन्द्र मोदी मादरे वतन। गणेश विसर्जन ने लई बारडोली मुख्य मार्ग पर जिला पुलिस वड़ा की अध्यक्षता में फ्लेग मार्च। गणेश विसर्जन रूट पर 42 जेटला सीसीटीवी कैमरा लगावाया। सुरक्षा अर्थे शहर में 3 नायब पुलिस अधीक्षक, 7 पीआई, 7 पीएसआई तैनात रहेशे। सूरत में विघ्नहर्ता की आज भावभीनी विदाय। शहर में 21 कृत्रिम तलाव और 3 ओवराओं पर 75,000 की वधारे प्रतिमाओं विसर्जन। 10 दिवस सुधी विघ्नहर्ता की पूजा अर्चना बाद लोग आप रहा है भावभीनी विदाय। सूरतना चौक विस्तार में थया कौमी एकता दर्शन। मुस्लिम आगेवानोए कर्यु गणेश विसर्जन यात्रा स्वागत। आगेवानों ने पुलिस कमिश्नर ने मुस्लिम आगेवानोए फूलहार पहेराव्या। सूरत में वाजते गाजते कराई रह्यु छे गणेश विसर्जन। गणेश प्रतिमा पर रहेला आभूषण एकत्र करवा मनपाए शुरू कर्यु सेंटर। आभूषण माथी वेस्ट माथी पेस्ट बनावी नवरात्रि माटे आभूषण तैयार करावाशे। रामजी ओवरा में पूर्व मेयर हेमाली बोघावाला और सांसद मुकेश दलाले गणेश प्रतिमा विसर्जन कर्यु। श्री गणेश ने तापी माता की पूजा कर्या बाद विसर्जन प्रारंभ करावियो। अमदावादमां गणेश विसर्जन ने लईने शहर पोलीस सज्ज। ड्रोन और सीसीटीवी थी पोलीस राखी रही छे नजर। कायदो और व्यवस्था की स्थिति ने लईने पोलीस तो चांपतो बंदोबस्त गोठवायो।
मुंबई में गणेश विसर्जन ने लई गिरंगाओ चौपाटी पर पहुंचा भक्त सवार भक्त अं कही रहा है भगवान गणेश की प्रतिमा विसर्जन कोई दुर्घटना न सर्जाई ते अंगे तंत्र सतर्क। जामनगर कृष्णनगर में गणपति पंडाल में अमरनाथ दर्शन योजाया श्री जय अंबे मित्र मंडल द्वारा आयोजित गणेशोत्सव में 12 ज्योतिर्लिंग ने बर्फ की प्रतिमा बनावाई मोटी संख्या में लोगए दर्शन और प्रसाद लाभ लीधो। अंबाजी में भादरवी पूनमना मेला आज छठो दिवस 6 दिवस में 2500 जेटली ध्वजाओ माताजी शिखरे चढ़ी मेला दरमियान वरसाद विलन न बनता श्रद्धालुओं में उत्साह माहौल। शक्तिपीठ अंबाजी में भादरवी पूनमना मेला ने लईने लोगों में अनेरो उत्साह पांचमा दिवसे पण अंबाजी में उमटू मानव मेहरामण मां अंबाना दर्शन अर्थे दूर दूर थी आवी रह्या छे पदयात्रीओ भक्तों माटे कराई रही छे निःशुल्क भोजन की व्यवस्था। मनमोहक रोशनी थी जगमगी उठ्यू छे अंबाजी मंदिर मंदिर में प्रकाशपुंज पथरायु होय तेवा अलौकिक दृश्य सामे आव्या मां अंबानुं मंदिर रोशनीना शणगार थी दैदीप्यमान बन्यू। अंबाजी जता पदयात्रियों ने सेवा केम्प में मिली रहे छे तमाम सुविधा पाटणना पाणीपुरीना लारी चालको पण सेवामां आपी रह्या छे योगदान पदयात्रियों माटे तैयार करायो निःशुल्क मसालापुरीनो केम्प मोटी संख्या में पदयात्रियों अहीं माणे छे मसालापुरीनो स्वाद। दांता अंबाजी रोड पर सेवा केम्प की सरवाणी रपट बस स्टेण्ड की सामे 33 वर्ष की केम्प लागे छे कलोलना कपिलेश्वर महादेव युवक मंडल तरफ थी अपाई छे सेवा पूनम सुधी 24 कलाक अविरत पदयात्री और श्रद्धालुओं माटे चाले छे रसोड़ू। साबरकांठाना दलपुर अने खेरोज में गुजरात ने प्लास्टिक मुक्त करवा नवतर अभिगम प्लास्टिक की बॉटलों सामे अपाई रही छे स्टील की बॉटल बे स्टोर में रिएटमोस कंपनी ना आरवीएम मशीन मुकाया प्लास्टिक की बॉटलों में मशीन में क्रश करवा बदल अपाई छे स्टील की बॉटल। पीएम ना जन्मदिवस निमित्ते मुकबधिर विद्यालय में हियर एंड यू इंस्ट्रूमेंट नू वितरण करायो अहीं अभ्यास करता बाळकोने सांसद ना फंड माथी 13 लाख ना इंस्ट्रूमेंट अपाया कार्यक्रम में जिला सांसद कलेक्टर धारासभ्य सहित अधिकारी और पदाधिकारी उपस्थित रहा। गांधीनगर में सचिवालय में मुख्यमंत्री हस्ते वृक्षारोपण कार्यक्रम योजायो एक पेड़ मां के नाम अंतर्गत सचिवालय में 2500 जेटला वृक्षों रोपाया मुणुभाई बेरा ऋषिकेश पटेल सहित पदाधिकारी कार्यक्रम में जोड़ाया। गांधीनगर में आरोग्यमंत्री ऋषिकेश पटेले स्वच्छता अभियान की करी शुरूआत गांधीनगर मेयर मीरा पटेल पण स्वच्छता अभियान में जोड़ाया था आरोग्यमंत्री और शहर मेयरे झाड़ू लई शहर रोड रस्ता की सफाई करी। अंबाजी में स्वच्छता अभियान की शुरूआत जिला कलेक्टर और अनेक अधिकारी गब्बर की तड़ेटी में करी स्वच्छता प्रधानमंत्री जन्मदिवस लई स्वच्छता अभियान विशेष कार्यक्रम हाथ धरायो। सूरत में प्रधानमंत्री मोदी जन्मदिवस लई स्वच्छता एज सेवा कार्यक्रम आयोजन सांसद मुकेश दलाल और मेयर दक्षिश मावाणीए आपी हाजरी तमाम होद्देदारों रोड रस्ता की सफाई करी सफाई कर्मचारी मनोबल वधार्यु। देशभर में स्वच्छता ही सेवा कैम्पेन आयोजन करायू राजस्थान सीकर में वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखरे आपी स्वच्छता ही सेवा कैम्पेन कार्यक्रम में हाजरी केन्द्रीय मंत्री मनोहरलाल खट्टर कार्यक्रम में हाजर रहा। आतिशी बनशे दिल्ली नवा मुख्यमंत्री आपना धारासभ्य दल ने बैठक में लेवा निर्णय केजरीवाले आतिशी नाम राख्यो प्रस्ताव अरविंद केजरीवाल सौथी विश्वसनीय छे आतिशी। कोलकाता रेप केस अंगे ममता बेनर्जीए आप्यु निवेदन कह्यु अमे डॉक्टरों की त्रण मांगणीओ स्वीकारी पुलिस कमिश्नर सहित चार अधिकारी हटावाशे विरोध कर रहेला डॉक्टरों और मुख्यमंत्री ममता बेनर्जी वच्चे योजायेली बैठक बाद लेवायो निर्णय डॉक्टरों ने काम पर पाछा फरवा कराई अपील। पश्चिम बंगाळना कोलकाता में ईडीए कर्यु सर्च ऑपरेशन आरजीकर मेडिकल कॉलेज और होस्पिटल की नाणाकीय अनियमितता अंगे करी चकासणी। उत्तर प्रदेश फिरोजाबाद में सर्जाई दुर्घटना फटाकड़ा की फेक्टरी में ब्लास्ट थता धराशायी थयु मकान दुर्घटना में 4 लोगों की मौत। छत्तीसगढ़ सुकमा में जप्त कराया 3 आईईडी बॉम्ब सर्च ऑपरेशन दरमियान सुरक्षादल जवानों ने मळ्या हता 3 आईईडी बॉम्ब सुरक्षा भाग रूपे 3 बॉम्ब डिफ्यूज कराया। बनासकांठा भिलरी नजीक ट्रेलर में आग भभूकी डीसा राधनपुर हाईवे पर ट्रेलर में आग लागता केबिन बळीने खाक
सदनसीबे कोई जानहानि नहीं। फायर विभागे स्थल पर पहुंची आग पर काबू मेळव्यो। जम्मू काश्मीर विधानसभा की चूंटी लईने तंत्र सज्ज। आवतीकाले योजानार प्रथम तबक्काना मतदान ने लई तैयारी शुरू। चुस्त बंदोबस्त साथ ईवीएम मतदान केन्द्रों सुधी पहुंचाड़ाया। राजस्थान जैसलमेर में भारतीय वायुसेनाए रजू कर्या दिल धड़क करतब। भारतीय वायुसेना की सूर्य किरण एरोबेटिक टीमें कर्या अनोखा करतब। डेडासनसर मैदान में लोकोए निहाळ्या मंत्री मुग्ध करी दे तेवा करतबो। वियतनाम में यागी चक्रवाते मचाव्यो कहर। विनाशक पूर और भूस्खलन बाद भारते वियतनाम ने करी $1 मिलियन की मदद। एयरफोर्स C-17 एरक्राफ्ट वियतनाम मोकलाई जीवन जरूरियात चीज वस्तुओं। चक्रवात यागी थी पूर्व भूस्खलन में 200 मृत्यु पाम्या छे। बांग्लादेश की वणसीली स्थिति बाद हजारों हिंदुओं भारत पहुंचा। हजारों हिंदू शरणार्थीओं ने महाराष्ट्र गढ़चिरोली में आश्रय अपायो। बांग्लादेश में हिंदुओं पर थई रहेला अत्याचार ने लई अनेक हिंदुओं भारत पहुंचा। भादरवा अंत में भारे करशे मेघराजा। सप्टेम्बर अंत में वरसाद वधु एक राउंड राज्य ने गमरोड़शे तेवी हवामान निष्णात परेश गोस्वामी करी आगाही। 20 सप्टेम्बर सुधी गर्मी में शेकावा तैयार रहेजो गुजरातवासी। परेश गोस्वामी करी मोटी आगाही। 20 सप्टेम्बर सुधी राज्य में ऊंचू तापमान नोंधावानी संभावना। सप्टेम्बर अंत में राज्य में शुरू थशे वरसाद वधु एक राउंड। 24 सप्टेम्बर थी गुजरात में सीस्टम ने थशे असर। राज्य 60-70% विस्तारों में भारे वरसाद की आगाही। बंगाल की खाड़ी में सक्रिय थशे वरसाद की वधु एक सीस्टम। उत्तर दक्षिण और मध्य गुजरात और सौराष्ट्र भागों ने वरसादी राउंड की थशे असर। गाजवीज और छूटाछवाया वरसाद की परेश गोस्वामी करी आगाही। नवरात्रि में खेलैयाओं उत्साह बगाड़शे मेघो। नवरात्रि ने लई परेश गोस्वामी की मोटी आगाही। ऑक्टोबर प्रथम सप्ताह में गाजवीज साथ छूटाछवाया वरसाद की परेश गोस्वामी करी आगाही। 2-18 ऑक्टोबर में चौमासु लेशे विदाय। उत्तर प्रदेश में घाघरा और सरयू नदी कहर आव्यो सामे। नदी धसमसा प्रवाह लीधे स्कूल धराशायी थी। सतत प्रचंड प्रवाह लीधे नदी कांठे आवेली स्कूल की तबाही दृश्य सर्जाया। स्कूल की तबाही वीडियो थयो वायरल। उत्तराखंड पिथोरागढ़ में फसायेला यात्रियों करायु रेस्क्यू। तवाघाट खाते आदि कैलाश तीर्थ पर फसाया था यात्री। हेलिकॉप्टर की मदद से घेला बूंदी और सरसा में फसायेला 63 लोगों सफल रेस्क्यू करायु। बिहारना करकट में नदी में नहावा पड़ेला 11 लोगों रेस्क्यू करायु। एकाएक नदी में पानी प्रवाह वधता 11 लोग अटवाया था। एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की टीमें स्थल पर पहुंची तमाम 11 लोगों रेस्क्यू करायु। उत्तर प्रदेश में मुरादाबाद में वरसाद की धमाकेदार बैटिंग। रेलवे अंडरपास संपूर्णपणे डूबी गयो। अनेक गाम पूर की चपेट में आता रहीशोना जीव तारवे चौंटिया। लोकोना घरों में पानी भराई जता गर्वखरी पलड़ी। भोजन बनावामां पण लोकोने पारावार हालकी। गामना पादरो खेतरो बधुज पानी में तरबोल। वरसादना कारणे रस्ताओ पानी में तरबोल। खेडूतो धसमसा पानी वच्चेथी बळद गाड़ू लई जवा मजबूर। वाहन चालको पण जीवना जोखमे करे छे अवरजवर। अयोध्या में सरयू नदी भयजनक सपाटी ने पार। पहाड़ी विस्तारों में भारे वरसाद और नेपाल में पानी छोड़ाता नदी जलस्तर में सतत वधारो। कांठा विस्तार गाम में एलर्ट जाहिर करायो। झारखंड में मेघो अनराधार। पतरातू डेम में पानी छोड़ाता रामगढ़ में दामोदर सहित अनेक नदी तोफानी बनी। भारे वरसाद की पानी भराता राजरप्पा मंदिर तरफ रस्तो बंद करायो। मंदिर नजीक दुकानों में पानी भराया। बिहारना मसाड़ू गाम में गंगा नदी रौद्र स्वरूप। नदी किनारे आवेला घरों की जमीन सतत धसी रही है। स्थानिक धारासभ्य अली अशरफ सिद्दीकीए घटनास्थले पहुंची स्थिति ताग मेळव्यो। झारखंड में अविरत वरसाद थी जलबंबाकार बाकारों में भारे वरसाद ने पगले ठेर ठेर पानी भराया। अर्धा वाहन डूबे तेटला पानी भराता वाहन चालकों ने हैरान थया। अविरत वरसाद थी जनजीवन प्रभावित। उत्तर प्रदेश बाराबंकी में धोधमार वरसाद। घाघरा नदीए भयजनक सपाटी वटावी। अनेक गामों में कमरसा में पानी भराया। जलबंबाकार थी जनजीवन अस्तव्यस्त थयु।
उत्तर प्रदेश लखीमपुर खीरी में मेघानी तोफानी बेटिंग, शारदा, घाघरा और मोहना नदी जलस्तर में थयो वधारो। 250 थी वधु गामों जलमग्न थया। जलबंबाकार थी लोकोना घर खेतरो पानी में गरकाव। वाराणसी में सीजन में पहलीवार गंगा भयजनक सपाटी ने पार, धसमसता पानी में 85 घाट डूबी गया। लोगों ने नदी कांठे न जवा तंत्र ने अपील। रांची में सतत वरसाद कारण स्थानिकों की समस्या वधी। नीचाणवाड़ा विस्तार पंडारा और पंचशील नगर में लोगों घरों में पानी भराया। घूटणसर में पानी वच्चे थी लोग जई रहा छे मंदिर। अमदावाद में मारू शहर मारू गौरव अंतर्गत स्वच्छता झूंबेश हाथ धराई। दक्षिण पश्चिम जोन ना सरखेज वोर्ड में स्वच्छता अभियान हाथ धरायू। साणंद सर्कल थी उजाला सर्कल सुधी 2.5 किलोमीटर लांबा रूट में 700 जेटला सफाईकर्मी अभियान में जोड़ाया था। अभियान में विविध एनजीओ स्थानिक धारासभ्यो पण जोड़ाया था। अभियान में 350 जेटला स्वयंसेवकों जोड़ाया था। कचरो एकत्र करवा अने जंतुनाशक दवानो छंटकाव करवा माटे जेसीबी ट्रक स्वीपर मशीनों साथे सफाईनी 8 टीमों कामे लागी हती। साबरकांठा ईडर में 3 दिवसीय मेळानो थयो प्रारंभ। मुधणेश्वर महादेव मंदिरे त्रिदिवसीय मेळानो प्रारंभ थता मंदिर रोशनी थी जगमगी उठ्यू। भक्तोए मोटी संख्या में भगवान दर्शन करी धन्यता अनुभव। अंबाजी और खेड़ब्रह्मा भादरवी पूनम मेला में पुलिस पेट्रोलिंग, एक पीआई, 2 पीएसआई सहित 200 थी वधु पुलिस और होमगार्ड जवानों कर्यु पेट्रोलिंग। चोरी सहित की घटनाओं अटकाववा पुलिस सतत पेट्रोलिंग। अंबाजी आवता पदयात्रीए माण्यो कर्नाटक की इडली स्वाद। पदयात्रीओनी सेवार्थे कर्नाटक थी अंबाजी पहुंचे 8 सेवाभावी युवकों। अंबाजी थी 3 किलोमीटर दूर सेवा केम्प में लोग पदयात्रीओने पीरसे छे इडली। दररोज 20-25 हजार इडली पीरसे छे सेवाभावी युवकों। अंबाजी में भक्तों गोड़ापुर, दूर दूर थी अंबाजी पहुंची रहा है पदयात्रीओ। भादरवी पूनम मेला ने लई लोग में अनेर उत्साह।